क्या आप जानते हो दोस्तों, हर सेकंड धरती पर ओक से ज्यादा बार बिजली गिरती है। सोच कर देखो, एक दिन में करीब 86 लाख बार आसमान से आग जमीन पर टकराती है। हर बिजली की चमक का तापमान 30,000 डिग्री सेल्सियस तक होता है, जो सूरज की सतह से भी ज्यादा है। इतनी जबरदस्त ताकत कि एक सेकंड में एक छोटा शहर रोशन हो सकता है। ये सिर्फ डर नहीं, विज्ञान और ऊर्जा का चमत्कार है। बिजली न सिर्फ चमकती है, बल्कि हवा में नाइट्रोजन भी बनाती है। वाकई, प्रकृति के पास दिखाने के लिए बहुत कुछ है। ऐसे ही हैरान कर देने वाले फैक्ट्स रोज जानने हैं, तो अभी सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब